हेलो फ्रेंड्स, रणदीप प्रोडक्शन चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो सभी, क्या हाल चाल? उम्मीद है सब अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपसे बताने जा रहा हूँ बिग बैश वुमेन्स लीग मैच नंबर 51 के टॉस प्रेडिक्शन और मैच प्रेडिक्शन के बारे में, जो कि खेला जाएगा होबार्ट हेरिकेन्स वुमेन वर्सेस मेलबर्न रेनेगेड वुमेन्स के बीच में। तो दोस्तों, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को शेयर कर दे। और दोस्तों, अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो जल्द से जल्द जाके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना इसलिए जरूरी है क्योंकि टॉस में कोई भी चेंजेस होता है तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पे देता हूँ। फाइनल लास्ट अपडेट में टेलीग्राम पर ही देता हूँ, तो जल्द से जल्द जाके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। दोस्तों, जिस किसी दोस्त को मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर दे। मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। व्हाट्सएप से आप मुझे मैसेज कर दे, व्हाट्सएप से मैं आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूंगा। दोस्तों, आइए बात करते हैं टॉस प्रेडिक्शन की। दोस्तों, जो कॉलिंग की मैं वो है मेलबर्न रेनेगेड वुमेन, और जो बैट को फ्लिप करेगी वो है होबार्ट हेरिकेन्स। तो मेरी टॉस प्रेडिक्शन के हिसाब से टॉस को होबार्ट हेरिकेन्स विन करेगी। और दोस्तों, मैच प्रेडिक्शन मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे तुरंत दे दूंगा टॉस होने के बाद, तो जल्द से जल्द जाके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। दोस्तों, एक दफ़ा आपको फिर से बोलना चाहूँगा, अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया तो जल्द से जल्द जाके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, मेरे टेलीग्राम चैनल को इसे ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि टॉस में कोई भी चेंजेस होता है तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर देता हूँ। फाइनल लास्ट अपडेट में टेलीग्राम पर ही देता हूँ, तो जल्द से जल्द जाके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। तो चलिए दोस्तों, ध्यान रखिए अपना, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।